Let's go. The ring the motor 300 XU 300 engine query. Okay. The engine the petrol engine okay. And the exhaust stuff. Okay, खाते हैं जो engine ना जो खाली होना ना, आंसू जो मोटा है जी आया, पूरी ले रही है जी, and the hood या क्या है hood क्या था नो देखने लगा नहीं, and the नालो नहीं हो, driver seat के जी दूँ वाले हो, कांग बार हमने चिकते हैं locks थे हैं रियो lock, तिथे रहा नहीं, ये the system deliver यो, and the या क्या है name मीना पाते हैं रे कैसे या क्या है, तिधर lock है तिला, okay, हमारी दिल दो, and then you lock चीरा, and you got engine. They in a petrol engine rio. Also they Mahindra in a Hashi didn't tell diesel petrol didn't this Hagurio. And they tired Roman Hashil and Ayo. Hashil and the Tayamat. Exhaust Levitan to petrol Gadilla, exhaust system Shiram, diesel exhaust system BS6 Gadira. You know, so that the end of the Hagurada. Dina air filter yoya. पूरा एयर फिल्टर सिस्टम रे देने दिल दूर अरे टर्बो चार्जर ने हॉट दूर दे तंगो एयर फिल्टर ने याली रलूं देने याले एयर फिल्टर देने रियो ते तुसने करांज मोटे तुस खाचरा इन एयर फिल्टर चेंज है खाजाओ है ना इसीरा खादो से गया दिमा एयर देने दूरा टर्बो चार्जर की अने सब चीरियो लूं देने intercooler la tangar intercooler la na sala chita intercooler ya modina to and then dinya engine la door the lung chura engine intake manifold la door dinya ya ju gira dinya ma thune the engine la door jamne air filter system jabla intake manifold okay the intake manifold la the engine head rayo this is spark plug right the spark plug the all over there the diesel है ना यार दिल्ली the injector रोली रही हो नहीं heater plug लग रही है petrol है ना हरे नहीं spark plug दा नहीं injector रोते ही होता है यार लगा रहे हैं injector लगा तो चिपक रही है the 300 over the XU 2.5 का जी लीटर दी इंजन दा बेचे 5 लीटर का जी इंजन पे exhaust दी इंजन मापा करे मशीन दी कोई रे बम्पर दी जो ने हेडलाइट दी कोरा इंजन माथे and the next battery so battery is the check कैसे बोलते हैं सामान्य में यो ये रंग दे battery check चला gravity check है यो ये खांगोर छुआ जी gravity का जो दे check है रे gravity जी करता चिकटों क्या चिकटों निजाम अब चूस कर लेने टूर का वीडियो अंधी the positive terminal negative terminal जो चेक या अन्य voltage check है रो करा multimeter है ना voltage check ची battery वाली दी voltage check सी रो voltage 12 point something है ना टूर का आज किसी का 1 इन 13.2 का ना alternator लाच बोल चीना okay and then fuse box जी खाते ना engine fuse box रे खाते ना एक मोटा जी system चीज problem उठे ना खाते ना fuse box check ची तो lock चे दूसरा okay lock मार के दी मान्यम शंडो lock चे दी देल ने मेरे खासी चीज़ टूटी lock देना दे यार चंबू चे नालो fuse जो दे यार को खामोरा खासी दे तुम लोग न्यूज़ में क्या देना दे यार लीरा and then you check under this चलायो पूरा रहे इंदी ताशी अच्छी रहती है तो बहुत सुई मारा तो ती गांव रहता है महिंद्रा लेने गांव दा अन्य ते भी टर्मिनल नहीं दा चलो दे अच्छा टर्मिनल नहीं दा दे ये अल्टरनेटर दा बैटरी हो जाए दा तेल टर्मिनल ता
same thing is in a positive wiring wiring da positive face aji wiring azu low aji face yo and black ina earthing na azu neutral to yo ide tashin aji dus chin dere reference kaptu sha ni horn laga chimidana horn fuse check chi relay check chi yo and fuse kare laga chimidu dile ba yo kene denal fuse dus kaptu shower laga din dile shana chukur do dile kaptu kadine straight up tara dus nishan up chiji dile kashin ala dile fuel cooler left one this time call deta ra de na ni deta this cooler lan de fuel kache ge fuel stand de di call deta ra ni dile ba vikra yo ye ha ko ejo na on no reza yo ye pura koyar da engine pura ma ko engine problem har deta pura check share let's go अरे वो कहीं भाई आप बिना अच्छा ओए ओए यार बैड शिट आजा let's go man इतने खरों को लाना पेट्रोल इंजन let's go man ये पेट्रोल इंजन है ये चला पूरा साइड डूइंग आज पूरा कोसर है चलो शायद यार चलो जने कोसर है पेट्रोल man petrol pollution new or ho yo no lo ya par gorda me yo diesel na unburned gases ma how or ondi yo bs6 system de yo diesel le yo petrol le mane petrol la scr re bas तो आप इसको देख रहे हैं ये ऐसी कंप्रेशन de yo petrol pollution this new tangi de yo de na lo la okay वो आपका यहाँ कूलेंट जाता है ठीक है वो कूलेंट नहीं जाती है ऐसे का गैस चलती है इसमें और कूलेंट कितना बोल देते थे जो बोल रहे हैं कंप्रेसर वो है फिर वो ऑयल फिल्टर कूलेंट वाटर पंप एंड वो तारपोर्ट लग रहा है वो एग्जॉस्ट सिस्टम है वो गियरबॉक्स है हमारा का और वो वैक्यूम पंप है और इंजन है इंटेक मैनिफोल्ड अभी इंजन पूरा खोलना है देखने का तो अभी इंजन का खोल दिया एंड दिस इज द एग्जॉस्ट ओके एंड बैटरी वो सब रेल है द कंटिन्यूस द बेल्ट सिस्टम टाइमिंग नहीं हो रही तो टाइमिंग होने देती ना लो ले रहे हो एंड दिस इज इंटेक ये ना पेट्रोल गाड़ी है पेट्रोल जो वो पेट्रोल गाड़ी है इसलिए ना यहाँ पे स्पार्क लगाती है 1 2 3 स्पार्क लगाती है एंड दिस 2 आर कैम सेंसर एंड व्हाट वी गेट हियर इधर दे इंजेक्टर निमा है ना कॉमन रेल इंजेक्टर ले और जैसा पेट्रोल है ना इंडिविजुअल कर लो ओके लेट्स गो मीन ये पेट्रोल रखे हुए रे पेट्रोल एग्जॉस्ट सिस्टम जिंदगी खरपुर में डीजल ना डीजल की पोल्यूशन में छोड़ पेट्रोल लेते नहीं ये फ्लाई व्हील करो क्लच प्लेट एंड प्रेशर प्लेट एंड गियर बॉक्स ट्रांसमिशन सिस्टम है दी प्रॉब्लम कर लेना चलिए यहाँ छाने जो गए इंजन यहाँ छारा मैं मशीन जो मैं कने इस पर तो दिस नहीं इंजन ब्लॉक चेंज है तो दी ना ब्लॉक डैमेज कर रही हो ओके एंड दिस ऑल्सो दिस इज ब्लॉक एंड दिस इज हेड इंजन हेड सुन यो आप ने एंड दिस इज DDC सेंसर अल्टरनेटर तो पूरा हमको कोयर है बराबर पूरा let's go the petrol the engine आ गया timing let's go close कर दे timing हाँ
साइड पार्ट प्रो को जर रहा है हेड को जर टाइमिंग है ना कवर को हम तो टाइमिंग ले तो कैम शार्प नहीं दो दे दा ये वाद है यम दुटे है जी चला कैमिंग हो चला ऑयल पंप है the oil case is the sensor to this and the tensioner later timing is tensioner digital. Let's go. This guy is gonna be oh भाई क्या हो गया इंजन अंदर घर चलते हैं आप क्या है वो पिस्टन है वो पिस्टन है पिस्टन हेड पूरा टूट गया अंदर गाड़ी में पूरे रखो इसमें अभी वो 300 ये पिस्टन आने के लिए भांडे पड़ते नहीं पिस्टन के है उसमें 10 का यार कॉम्बिनेशन होगा और कॉम्बिनेशन दे 10 जैसे कॉम्बो नहीं मैं यहाँ रखा था ना चेक पूरा ना सिंबल पानी पकड़ ये वो हो रहा था देख देख वो अंदर एक पूरा टूट गया है वो देख ये टूट रहा ये ब्लॉक क्या है जो ये ब्लॉक हो गई ये पिस्टन चेंज है पिस्टन का सिक्का हमारे ini crankshaft be sawang aire and oil jetting aire ini block dang ai ira block ching aire piston setting aire okay ये तो इंजन दिए थे 300 वाजियो इन्हें कोई गिरता इंजन तो पॉप दियो 당시 वायरिंग दिस चलो आज एयर फिल्टर दंजो कोरा अंदर खान कोरे साइड वाच एक्सेल दिन जो मोटा खरी नहीं था फ्रंट एक्सेल कोरे एंड देन एग्जॉस्ट कोरे देन इंजन मान ली थी सिर्फ दे समन प्रदेश है crankshaft होगा crankshaft okay and the crankcase crankshaft was here kept and the oil summary and the oil pump runner will do this oil pump okay and the data and timing code and the turbocharger okay exhaust is a compressor is a timing bell रहेगा engine alternator is a compressor water pump तो वाटर पम्प दे दो पुली